सर्दियों के मौसम में अक्सर लोगों को सर्दी खांसी, गले में खराश और छाती में बलगम जमने की शिकायतें होने लगती हैं। इन समस्याओं से बचने के लिए लोग कई तरह के घरेलू नुस्खे आजमाने से भी पीछे नहीं रहते हैं, लेकिन समस्या जस की तस बनी रहती है। अगर आप भी ठंड बढ़ने से सर्दी खांसी से परेशान हैं तो लौंग की चाय को अपने रूटीन का हिस्सा बना लें। जी हाँ, लौंग का इस्तेमाल सिर्फ भोजन का स्वाद और खुशबू बढ़ाने के लिए नहीं, बल्कि सेहत से जुड़ी समस्याओं को ठीक करने के लिए भी किया जाता है। पूर्व जिला आयुर्वेद अधिकारी डॉक्टर आशुतोष पंत ने बताया कि लौंग पेट दर्द, अपच, सूजन समेत कई बीमारियों को ठीक करने के लिए उपयोगी होती है। तो आइए सुनिए इस बारे में उन्होंने आगे क्या बताया। लौंग को संस्कृत में लवंग, श्री प्रसून, श्री संज्ञ इन नामों से भी जाना जाता है। श्री प्रसून का मतलब हुआ कि ईश्वर को चढ़ाए जाने वाला फूल, और श्री संज्ञ का मतलब ये संज्ञा कारक होता है, यानी कि इससे जो है आदमी के अंदर एक तरोताजगी आती है। संज्ञा हीन जो व्यक्ति होता है, यानी कि अगर कोई व्यक्ति थोड़ा सा मूर्छित जैसा भी हो तो उसको भी इससे काफ़ी राहत मिलती है। इसका वनस्पतिक नाम जो होता है वो साइजिगियम एरोमेटिकम है। इसमें विटामिन बी, फास्फोरस, कार्बोहाइड्रेट, यूजिनोल और उड़नशील तेल ये बहुत प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। इसके अलावा इसका स्वाद चरपरा होता है। ये भूख बढ़ाने में मदद करता है। लौंग खाने से खाना खाने के 10-15-20 मिनट पहले अगर थोड़ा सा लौंग का चबा कर लिया जाए तो उससे भूख बढ़ती है और पाचन अच्छा होता है। पेट में जैसे कभी कभी अफारा हो जाता है, कहते हैं अफारा, यानी गैस वगैरह बहुत हो जाती है, तो उसमें जो है लौंग, सौंठ, काली मिर्च, पिपली इनको बराबर मात्रा में लेकर के और सेंधा नमक के साथ इनको बारीक करके उसका सेवन किया जाए तो पेट की गैस वगैरह को भी शांत करता है। पेट के कीड़ों के लिए भी अच्छा होता है। लौंग का चूर्ण जो होता है पेट के कीड़ों के लिए भी अच्छा होता है। इसके अलावा फेफड़े के रोगों में भी ये काफ़ी लाभ करता है। पुरानी खांसी के लिए भी ये लौंग अगर पानी में उबाल करके गुनगुने उस पानी का इस्तेमाल किया जाए उसका, तो ये जो है पुरानी खांसी को भी ठीक करता है। इसके अलावा इसका चूर्ण शहद के साथ दिया जाए तो ये पुराने खांसी को ठीक करता है। इसके अलावा ये जो है, जैसे हमारे शरीर में कहीं कोई पुराना घाव हो जाता है तो उसको भी अगर इसका लौंग को उबाल करके पानी के साथ उससे उसको साफ किया जाए तो ये व्रण रोपक कहते हैं आयुर्वेद में, व्रण शोधक और व्रण रोपक, यानी कि वुंड को साफ करके और उसको वुंड की हीलिंग करने वाला, तो ये भी काम करता है ये। इसके अलावा माइग्रेन में लौंग बड़ा अच्छा काम करता है। 6 ग्राम 7 ग्राम लौंग को 50 ml 50 मिलीलीटर पानी में उबाल करके और इसको छान करके इसका जो लेप जो है कनपट्टी पे किया जाए तो माइग्रेन जो आधा सीसी का दर्द होता है, आधे सिर में दर्द होता है, उसमें भी लाभ करता है।